अलग ही है, वो पता नहीं कौन सी रोड है। हाथ हटा देना भाई, क्या अपन उसमें नहीं है, F1 में नहीं है अपन, नॉर्मल ड्राइवर है अपन। और गेयर भी थोड़ा आराम से लगा यार, यार ऐसे कर। लाइन में रखना तो गाड़ी, ठीक है, अपना आप चला जाएगा साइड वाला। उसकी सड़क खराब है इसलिए वो यूँ आ रहा है, तो धीरे आराम से चला। रेस दे थोड़ी, तो अपना आप कर लेगा, बस कर लेगा अपना आप साइड। तो थोड़ी सीधे रख, कर ली उसने साइड, बस। जितना डरेगा सामने वाला और डराएगा। कुछ लोग होते हैं। स्टीयरिंग कंट्रोल से पूरा, फिर एक हाथ से करना। समझ नहीं आ रही है मेरे को, तीसरा कैसे लग रहा है, चौथा कैसे जाएगा, चौथा लगा।